Children. They desecrated the holy Quran. This is what they did. Specifically targeting the civilians living on the Pakistan side of Kashmir. They gave in large numbers. Five of their aircraft were shot down. Then we will attack. Then we will give them a response. We don't need Indian TV channels anymore. We don't need this controlled, state-controlled media of the government to tell where and how we have attacked.

इस प्यारे ने बड़े नफांगी दिए तो दरअसल भारतीय अपनी सारी की तस्वीर दिखा रही है कहा भारत चले बनने की किस तरह से रहा है भारत सत्ता अल सहारे के लिए दूसरे देश पर ग्रुप को बहुत नजर रखने चला रहे एक तरह एक और यह माहिती देने के अपेक्षा थी कि यहां तो सांस्कृतिक जैसे गहरे में रहता है साथ ही के सदस्य जैसे प्रधानमंत्री ने कंपनी मुलाकात जमाया रोज कर सकते हैं अबानी सम्माननीय target civilians. So, in retaliation, uh, Pakistan is now firing on the post from where the and the military and we are we are concentrating and we are putting our fire only on the military targets. I am talking about the line of control where the military post from where the Indian military is taking on direct firing of the civilians. So, there is small arms fire.

कोशिश करना है भारत की तरफ ऐसी पाकिस्तान में बगैर सबूत कामले के बाद का मुता करके आम शहरों को निशाना बनाया फायरिंग और गोमलाबारी की जा रही है बाजे पास जान बुझ कर पाकिस्तान शहरीबाजी को निशाना बना रही है जिन भारतीय पोस्टों में चेहरे आरोप फायरिंग हो रही है सिर्फ पोस्टों पर जवाबी कार्रवाई कर रही वजीर आजम शबाज शरीफ से सऊदी के शेर बंदे खान खारजा आदिल अल जुबैर की मुलाकात आज चीफ नायब वजीर आजम खानदान और अब्बास के बिजरा भी शेख से पाक भारत के शीर्ष पर तफसी गुफ्तु सऊदी वजीर मुल्कते दोनों मालिक मैं सरहदी तस्वीर संगली को जोड़ दिया और सऊदी बनी है तो खुशी पैगाम भी पहुँचाया सऊदी वजीर बंदे के बया खारजा आदिल अल जुबैर की दफ्तर खारजा अहमद नायब वजी आजम शाहजा की मुलाकात से मुलाकात हुई तबादला किया I've been me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss the kiss

पाकिस्तान की भारतीय तो मुंह तोड़ कार्रवाई जारी है तबाह में बिना चौक आरोप मांगी पोस्ट तबाह की इन पोस्टों की तबाह ऐसी भारतीय फौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा लाइन ऑफ कंट्रोल आरोप बैदर से पोस्टों की तबाह ऐसी दुश्मन बाफिलाहत का शिकार है

और ये काम को बिल्कुल इतमरान होना चाहिए कि मौजूदा जो सूरत हाल है उस पर निपटने के लिए हम एक सौ फीसद दो सौ फीसद तैयार हैं चाइना के साथ भी डेली बेसिस के ऊपर रखता है अगर हिंदुस्तान के साथ उसके करीब करीब हलीफ़ जो हैं वो भी नहीं खड़े

और मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इजाज़त दीजिए अल्लाह